देश के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की आज पुण्यतिथि है। देश के मजबूत प्रधानमंत्री के साथ साथ वो एक कवि के रूप में भी खूब पहचाने गए। आज उनकी पुण्यतिथि के मौके पर चलिए आपको उन्हीं की कुछ कविताओं से रूबरू कराते हैं। ये अटल जी की वो कविताएं हैं जो पत्थरों में भी जान फूंक सकती। सबसे पहले सुनिए उनकी मशहूर कविता गीत नया गाता हूँ। गीत नहीं गाता हूँ, बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, टूटता तिलस्म आज सच से भय खाता हूँ। गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता हूँ। लगी कुछ ऐसी नजर बिखरा शीशे सा शहर, अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूँ। गीत नहीं गाता हूँ, गीत नहीं गाता। और जब अटल जी कहते हैं हार नहीं मानूंगा, तो वहां उनका वो तेवर दिखता है जो दुश्मनों को हमेशा परेशान किए रहा। टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी। हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ। गीत नया गाता हूँ, गीत नया। और जब मौत से अटल जी की ठन गई थी, वो कविता भी आप जरूर सुनिए। जूझने का मेरा कोई इरादा न था, मोड़ पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर वह खड़ी हो गई, यूं लगा जिंदगी से बड़ी हो गई। मौत की उम्र क्या दो पल भी नहीं, जिंदगी सिलसिला आज कल की नहीं। मैं जी भर जिया, मैं मन से मरूं। देखिए कवि का मन, मैं जी भर जिया मैं मन से मरूं, लौट कर आऊंगा कूच से क्यों डरूं। तू दबे पांव चोरी छिपे से ना, सामने वार कर फिर मुझे आजमा। मौत से बेखबर जिंदगी का सफर, शाम हर सुरमई रात बंसी का स्वर, बात ऐसी नहीं कि कोई गम ही नहीं। और हाँ, एक दिन पहले ही आजादी थी, लेकिन अटल जी ने यू क्यों कहा था कि आजादी अभी अधूरी है। खुद उनकी जुबानी सुनिए ये कविता। 15 अगस्त का दिन कहता आजादी अभी अधूरी है, सपने सच सोना बाकी है, रावी की शपथ न पूरी है। जिनकी लाशों पर पग धर कर आजादी भारत में आई, वे अब तक है खाना बदोश गम की काली पतली छाई। कलकत्ते के फुटपाथों पर जो आधी पानी सहते हैं, उनसे पूछो 15 अगस्त के बारे में क्या कहते हैं। उस समय की कविता है ये।